तो एपिसोड 3 की शुरुआत में मुकोदा और फेल हर्ब कलेक्ट करने की जॉब के लिए बाहर आए हुए होते हैं। टाउन से बाहर आने के बाद फेल अपने हंटिंग के लिए जाने वाला होता है, लेकिन उससे पहले वो मुकोदा के ऊपर एक प्रोटेक्शन बैरियर लगा देता है क्योंकि फेल को वहाँ पर कुछ मॉन्स्टर की सेंस हो रहे होते हैं। तभी फिर मुकोदा अपने हर्ब कलेक्ट करने के जॉब में लग जाता है। अपने अप्रेसल स्किल की वजह से मुकोदा को सारे हर्ब आसानी से मिल जाते हैं। वो सबको एक एक करके चुन रहा होता है। वो एक साथ काफ़ी सारे हर्ब्स कलेक्ट कर लेता है और मुकोदा के हर्ब कलेक्ट करने के बाद उसके पास काफ़ी टाइम बचता है, तो वो अपने ग्रोसरी स्टोर से शॉपिंग करने लग जाता है। ग्रोसरी स्टोर से मुकोदा कुछ सस्ता वाला खाना मंगवा लेता है, जैसे कि पास्ता बनाने के लिए पास्ता जैसा फूड। तभी फेल वहाँ पर रॉक बर्ड पकड़ के आ जाता है और मुकोदा से कहता है कि मुझे उस दिन वाला खाना खाना है जिस दिन हम पहले मिले थे। तभी मुकोदा पास्ता बनाकर फेल को देता है। फेल बोलता है कि ये क्या चीज़ है, ये तो कोई मीट नहीं है, मुझे मीट खाना है। तभी मुकोदा बताता है कि इसे हमारे वर्ल्ड में स्पेगेटी कहते हैं, तुम्हें ट्राई करना चाहिए। फेल को खाना बहुत अच्छा लगता है। मुकोदा भी अपना खाना खा रहा होता है। फेल का खाना ख़त्म होने के बाद मुकोदा फेल के ऊपर हंसता है क्योंकि फेल ने अपना पूरा मुंह खराब कर लिया होता है। खाना खाने के बाद वो दोनों जंगल में जाते हैं। फेल मुकोदा को अपने हंट किए हुए मॉन्स्टर्स दिखाता है। उन मॉन्स्टर में काफ़ी रेयर तरह के मॉन्स्टर फेल ने पकड़े हुए होते हैं। उनमें से एक मॉन्स्टर एक ऑर्क होता है। मुकोदा को ऑर्क से काफ़ी डर लगता है और उसे खाना भी सही नहीं लगता। फिर वो दोनों टाउन में जाने के लिए तैयार होते हैं। फेल कहता है कि तुम काफ़ी धीरे चलते हो, मेरे पीठ पे बैठ जाओ। मुकोदा काफ़ी खुश हो जाता है और फेल के पीठ पे बैठ जाता है, लेकिन फेल जैसे ही रफ्तार बढ़ाता है मुकोदा की हालत पतली हो जाती है। टाउन में पहुंचने के बाद मुकोदा सीधा गिल्ड में अपने हर्ब कलेक्ट करने की जॉब को कलेक्ट करने जाता है। मुकोदा को उसके बदले 9 सिल्वर और 3 कॉपर कॉइन्स मिलते हैं। मुकोदा कहता है कि मुझे कुछ ऑर्क्स भी मिले हैं, क्या मैं वो बेच सकता हूँ? वो मैंने नहीं, मेरे दोस्त ने पकड़े हैं। जब मुकोदा के दोस्त को देखकर रिसेप्शनिस्ट काफ़ी खुश हो जाती है। बुचर तभी उसे मुकोदा को बुला लेता है और बोलता है कि क्या बताओ तुम्हारे पास क्या है। मुकोदा बताता है कि मेरे पास 5 ऑर्क्स और बहुत और कुछ और मॉन्स्टर भी है। बुचर कहता है कि इतने सारे मॉन्स्टर रखने के लिए हमें पीछे जाना पड़ेगा, दूसरी जगह पे जाना पड़ेगा। वो दूसरी जगह पे जाते हैं। मुकोदा के मॉन्स्टर्स देख के बुचर भी काफ़ी शॉक हो जाता है और बुचर कहता है कि आज के खाने के लिए थोड़ा मीट भी ले जाओ। मुकोदा के लिए बुचर और का मीट निकाल के दे देता है। मुकोदा को शुरुआत में तो और का मीट पसंद नहीं आता, लेकिन उसके पास कोई रास्ता नहीं होता, इसलिए वो आखिर में और का मीट एक्सेप्ट कर लेता है। वो उसे रोस्ट करके ज़्यादा डिलीशियस बनाने की कोशिश करता है। मुकोदा पहले फेल के लिए सर्व करता है। फेल के लिए सर्व करने के बाद फेल उसकी शुरुआत टेस्ट करता है और फेल को खाना पसंद आता है। जब फेल खा रहा होता है तो मुकोदा भी थोड़ा कॉन्फिडेंट होके खाना खाने लगता है, लेकिन खाते वक्त भी उसे ऑर्क का चेहरा ही नज़र आता है। जैसे ही मुकोदा एक बाइट ले लेता है तो उसे वो खाना बहुत पसंद आता है। अगले दिन मुकोदा अपना मीट और मनी कलेक्ट करने के लिए जाता है तो देखता है कि यहाँ पर तो मीट का पहाड़ खड़ा हुआ होता है। वहीं पर बुचर आकर उसे 202 गोल्ड कॉइन पकड़ा देता है। मुकोदा कहता है कि ये तो बहुत ज़्यादा है। तभी बुचर कहता है कि तुमने जिन मॉन्स्टर को लाए थे उन मॉन्स्टर में से काफ़ी इम्पोर्टेंट पार्ट्स बेचने जैसे हैं, जैसे कि उनके टस्क, उनकी स्किन, फेदर और कुछ मॉन्स्टर से डिमोनिक ट्रेजर भी मिला है। तुम इन्हें काफ़ी अच्छे दाम पर बेच सकते हो।
मुकोदा और फेल अपना रिवॉर्ड कलेक्ट कर के गिल्ड से बाहर निकल जाते हैं। बाहर टाउन में सभी लोग उनसे मुकोदा और फेल को घूर रहे होते हैं। कोई कहता है कि वो फेनरिल है तो कोई कहता है कि वो ग्रेट वुल्फ है। मुकोदा समझ जाता है कि हमें अभी इस टाउन में ज़्यादा दिन नहीं रुकना चाहिए। मुकोदा टाउन से बाहर निकल जाता है और एक सुनसान जगह पे जाके रुक जाते हैं। वहाँ पर वो रात भर रुकने का प्लान करते हैं। तभी मुकोदा और फेल को कहता है कि आज मैं तुम्हें अपने वर्ल्ड का खाना खिलाऊंगा, क्योंकि तुम्हारी वजह से मुझे काफ़ी सारे पैसे मिले हैं। तो मुकोदा अपने वर्ल्ड से काफ़ी सारी चीज़ें मंगा लेता है। मुकोदा आज खुद खाना नहीं बनाता है, तो फेल को वो खाना देख के मुँह में काफ़ी पानी आ जाता है। अदर वर्ल्ड का खाना देखकर ही फेल काफ़ी खुश हो जाता है। फेल जैसे ही खाने का एक बाइट लेता है तो कहता है कि इसका सॉस और स्वाद तो काफ़ी अलग है। तभी मुकोदा कुछ फ्राई कर रहा होता है तो फेल कहता है कि तुम क्या बना रहे हो। तो फेल मुकोदा कहता है 2 मिनट रुको, ये काफ़ी अच्छा वाला है। फेल जैसे ही खाता है तो उसे वो काफ़ी सॉफ्ट मीट लगता है। फेल मुकोदा कहता है कि ये 250 ग्राम सिर्फ 2 सिल्वर कॉइन्स देने पड़ते हैं, ये ताज़ा फार्म का फूड है। तभी फेल उससे पूछता है क्या तुम्हारे वर्ल्ड में एनिमल्स को पालते हैं। तो मुकोदा बताता है कि हाँ, हम फूड के लिए एनिमल्स को पालते हैं। खाना खाने के बाद सारा कचरा मुकोदा अपने एक बॉक्स में जमा कर लेता है। खाने के बाद फेल को अपने अंदर काफ़ी ज़्यादा एनर्जी महसूस होने लगती है। तो फेल कहता है कि मैं हंटिंग के लिए जा रहा हूँ। तभी मुकोदा फेल का स्टेटस चेक कर लेता है, वो काफ़ी इंक्रीज़ हो रहा होता है। फेल इस बार मुकोदा के ऊपर बहुत बड़ा बैरियर लगा देता है और कहता है कि ये अब किसी एंशिएंट ड्रैगन के अटैक से भी नहीं टूटने वाला, तो तुम टेंशन मत लो। मुकोदा अपना बेड तैयार करता है और बिना किसी टेंशन के आराम से सो जाता है। मुकोदा को फेल के बैरियर पे काफ़ी भरोसा होता है। वहाँ पर दूसरी तरफ फेल जंगल में जाने के बाद सबसे पहले उसे रॉक बर्ड मिलता है। फेल के उसे मार देता है और फिर उसके बाद उसे एक ग्रेट डियर मिलता है। फेल उसे भी एक ही अटैक में मार देता है। फेल जैसे ही वहाँ ऊपर जाता है तो उसे ऑर्क्स का एक काफ़ी बड़ा झुंड मिलता है। वो उसे भी उन सारे ऑर्क्स के बीच में उतरकर उन सभी को एक ही ब्लो में उड़ा देता है। सभी ऑर्क्स को मारने के बाद उन ऑर्क्स का जनरल वहाँ पे आ जाता है। फेल कहता है कि ऑर्क के जनरल को देखना काफ़ी रेयर बात है, लेकिन मैं तुम्हें भी एक ही अटैक में हरा दूंगा। ऑर्क का जनरल जैसे ही फेल की तरफ आता है, फेल उसे एक ही अटैक में चित कर देता है। ऑर्क जनरल को मारने के बाद फेल के सामने एक बहुत ही खतरनाक मॉन्स्टर आ जाता है, जिसके 3 सर और पीछे एक सांप जैसा मॉन्स्टर होता है। फेल उसे भी एक ही अटैक में हरा देता है। अगले दिन हमें दिखाया जाता है कि फेल ने मेटल लिजर्ड, ब्लू ओगर और काफ़ी सारे मॉन्स्टर का शिकार करके ढेरी लगा दिया होता है। मुकोदा फेल पे चिल्लाता है तो फेल बताता है कि मैं थोड़ा सा एक्साइटेड हो गया था इसलिए, लेकिन मुकोदा समझ जाता है कि अदर वर्ल्ड का खाना अब से मैं फेल को कभी नहीं खिलाऊंगा। इसी के साथ ये वीडियो हो जाता है ख़त्म। पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू सो मच।